बहुत समय पहले की बात है। एक सुंदर और हरा भरा जंगल था, हरियावन, जहां रंग बिरंगे पक्षी चहचहाते, हिरण और खरगोश मस्ती करते और सभी जानवर आपस में मिलकर रहते थे। हरियावन के हर कोने में खुशियां ही खुशियां थीं। हरियावन के बीचों बीच बहती थी झरझर नदी। उसका पानी इतना साफ था कि आप तल तक देख सकते थे। छोटे छोटे झरने बनाती यह नदी सभी जानवरों के लिए जीवन का स्रोत थी। यहाँ सभी पानी पीते, नहाते और मस्ती करते थे। हरियावन का राजा था सूरज सिंह, एक शक्तिशाली बाघ जिसकी नारंगी खाल पर काली धारियां सूरज की किरणों में चमकती। उसके सिर पर एक छोटा सोने का मुकुट था। वह न्यायप्रिय और दयालु था। सभी जानवर उससे प्यार करते और उसका सम्मान करते थे। लेकिन एक दिन अचानक राजा सूरज सिंह गायब हो गए। उनका मुकुट उनके सिंहासन पर अकेला पड़ा था। जंगल में सन्नाटा छा गया। झरझर नदी की कलकल आवाज भी जैसे धीमी हो गई। सभी जानवर उदास और भयभीत थे। कोई नहीं जानता था कि राजा कहां गए। राजा सूरज सिंह का बेटा था शेरू। वह अपनी मां के साथ जंगल के एक कोने में रहता था। अब वह बड़ा हो चुका था, मजबूत शरीर, चमकदार आंखें और अपने पिता जैसी ही नारंगी खाल पर काली धारियां। पर उसके मन में एक सवाल हमेशा उठता, क्या मैं भी पापा जैसा अच्छा राजा बन पाऊंगा? एक दिन अचानक शेरू के पास चिड़िया चीकी उड़ती हुई आई। उसके नीले पीले पंख हवा में फड़फड़ा रहे थे और वह बहुत घबराई हुई थी। शेरू, जल्दी चलो, चिकी ने हांफते हुए कहा। कालू तेंदुआ वापस आ गया है। उसने झरझर नदी पर कब्जा कर लिया है। कोई भी जानवर पानी पीने नहीं जा सकता। जंगल के बीच के मैदान में सभी जानवर डर से सहमे हुए इकट्ठा थे। हिरण, खरगोश, बंदर, पक्षी सभी परेशान दिख रहे थे। वे आपस में फुसफुसा रहे थे, अब क्या होगा? हम पानी के बिना कैसे जिएंगे? कोई तो हमें बचाए। मैदान के बीच में हाथी झूमी दीदी खड़ी थी, बड़ी बुद्धिमान और सबकी मार्गदर्शक। उनकी आंखों में चिंता थी पर आवाज में दृढ़ता। हमें डरना नहीं है दोस्तों, झूमी दीदी ने अपनी सूंड ऊपर उठाते हुए कहा। हमें एक साथ मिलकर लड़ना होगा। कालू अकेला है और हम सब एक हैं। तभी झाड़ियों से शरूर की आहट आई। सब जानवर सांस रोक कर देखने लगे और वहां से निकला शेरू। उसका सिर ऊंचा था, आंखें चमक रही थीं। मैं आ गया हूं, उसने गरजते हुए कहा। मैं जंगल को इस डर से आजाद करवाऊंगा। अपने पिता की तरह मैं भी हरियावन की रक्षा करूंगा। एक पेड़ से लटका बबलू बंदर खिलखिलाकर हंस पड़ा। वाह शेरू भाई, बहुत दिनों बाद दिखे। आज तो जंगल में जोश आ गया, उसने अपनी लंबी पूंछ हिलाते हुए मस्ती से कहा। बबलू की मुस्कान ने जैसे पूरे माहौल को हल्का कर दिया। बबलू के शब्दों पर सभी जानवरों में जैसे नई उम्मीद जग गई। हिरण ने अपने पैर पटके, पक्षियों ने खुशी से चहचहाना शुरू किया और छोटे जानवर उछलने लगे। सभी के मुंह से एक ही आवाज निकल रही थी, शेरू शेरू शेरू। झूमी दीदी ने अपनी सूंड से स्वागत करते हुए मुस्कुराया। रात हो चुकी थी। चांदनी में नहाए जंगल में शेरू, झूमी दीदी, चिकी और बबलू एक गोले में बैठे थे। शेरू अपने पंजे से जमीन पर कुछ निशान बना रहा था। हमें एक योजना की जरूरत है, उसने गंभीरता से कहा। सभी के चेहरे पर चिंता और दृढ़ संकल्प था। अगली सुबह बबलू बंदर पेड़ से पेड़ पर छलांग लगाता हुआ कालू के गुफा की ओर बढ़ा। उसकी चालाक आंखें हर तरफ देख रही थीं। मुझे पता लगाना होगा कि कालू कितना ताकतवर है और कौन कौन उसके साथ है, उसने सोचा। वो एक पतली सी डाली पर बैठ गया और दूर गुफा को देखने लगा। उसी समय चिक्की चिड़िया आकाश में ऊंची उड़ान भर रही थी। नीचे पूरा जंगल उसकी नजर में था। अचानक उसने देखा एक काला धब्बा जंगल के रास्तों पर घूम रहा था। वह रहा कालू। चिक्की ने सोचा, अब मुझे शेरू को बताना होगा कि वह किन किन रास्तों से जाता है। कालू तेंदुआ अब झरझर नदी के किनारे खड़ा था। उसका काला शरीर सूरज की रोशनी में भी डरावना लग रहा था। उसकी पीली आंखें क्रूरता से चमक रही थी। यह नदी अब मेरी है, वो गुर्राया। जो भी यहां आएगा उसे मैं फाड़ खाऊंगा। पास आने की हिम्मत करते एक हिरण को उसने डराकर भगा दिया। कालू अकेला नहीं था, उसके साथ उसके 3 चेले भी थे। भोंपू, लकड़बग्घा, जिसकी भूखी आंखें हमेशा शिकार की तलाश में रहती थीं। झपाटू सियार, जो चालाकी में माहिर था, और कटरू बिलाव, जिसका एक कान फटा हुआ था। वे सब कालू की गुफा के बाहर बैठे अगले शिकार की योजना बना रहे थे। अब शेरू सीधा कालू की गुफा की ओर बढ़ रहा था। उसके पैरों के नीचे सूखी पत्तियां चरमरा रही थीं।
लेकिन उसका अडिग इरादा था। गुफा के सामने पहुंचकर वो गरजा, कालू बाहर निकल, हरियावन तुम्हारा नहीं हम सबका है। कालू तेजी से बाहर निकला। दोनों एक दूसरे के सामने आ गए। शेरू की नारंगी खाल कालू के काले रंग के सामने तेजस्वी दिख रही थी। दोनों एक दूसरे के चारों ओर घूम रहे थे, दांत निपोड़े हुए, पूरी ताकत के साथ लड़ने को तैयार। पूरा जंगल सांस रोके इस लड़ाई को देख रहा था। अचानक कालू ने शेरू पर हमला कर दिया, लेकिन शेरू ने झूमी दीदी से सीखा था धैर्य और चतुराई। वो एक झटके से साइड में हट गया और कालू का पंजा काली हवा में लहरा गया। धूल उड़ी, पत्ते बिखरे, पर शेरू बचा रहा। कालू हैरान था, उसे ऐसा प्रतिद्वंदी पहली बार मिला था। तभी एक चमत्कार हुआ। झूमी दीदी जो छिपकर देख रही थी, अचानक सामने आई और अपनी मजबूत सूंड से कालू को ऊपर उठा लिया। कालू हवा में लटक रहा था, उसके पंजे बेकार हिल रहे थे। झूमी दीदी ने गंभीरता से कहा, यही है हमारी एकता की ताकत कालू, अकेले तुम कुछ नहीं कर सकते। बबलू बंदर जो पेड़ से उल्टा लटक रहा था खिलखिलाकर हंस पड़ा। अरे वाह, देखो देखो, हमारा काला तेंदुआ अब उड़ना सीख रहा है। उसने मजाक उड़ाया और अपनी लंबी पूंछ से पेड़ की डाली पकड़कर झूला झूलने लगा। कालू की आंखों में शर्म और गुस्सा था। सभी जानवर हंसने लगे। हिरण, खरगोश, पक्षी सब हंसी से लोटपोट हो गए। कालू जो कभी इतना डरावना लगता था, अब बिल्कुल बेबस दिख रहा था। उसके चेहरे पर अपमान और हार का भाव था। शेरू ने गरज कर सभी को शांत किया और कहा, हम जानवरों में दया भी होनी चाहिए। झूमी दीदी ने कालू को धीरे से जमीन पर रख दिया। शेरू ने कड़क आवाज में कहा, कालू अब तुम और तुम्हारे दोस्त हरियावन छोड़कर चले जाओ, यहां फिर कभी वापस मत आना। कालू और उसके तीनों साथी डरे सहमे पूंछ दबाकर जंगल से भागते हुए दिखे। धूल का गुब्बार उनके पीछे उठ रहा था। अगले दिन जंगल में एक विशेष समारोह हुआ। सभी जानवर एक गोले में इकट्ठे हुए थे। झूमी दीदी ने अपनी सूंड से सूरज से का वही सोने का मुकुट उठाया और शेरू के सिर पर रख दिया। सूरज की किरणें पेड़ों के बीच से छनकर इस दृश्य पर पड़ रही थी, मानो प्रकृति भी इस क्षण का साक्षी बन रही हो। चिकी चिड़िया जो अब तक चुपचाप थी, खुशी से गाने लगी, अब हरियावन फिर से हंसेगा। शेरू हमारा नया राजा है। उसके नीले पीले पंख धूप में चमक रहे थे और उसकी मधुर आवाज पूरे जंगल में गूंज रही थी। शेरू नीचे से उसे देखकर मुस्कुरा रहा था। शेरू सिर पर मुकुट पहने एक ऊंची चट्टान पर खड़ा हो गया। उसने गंभीरता से पूरे जंगल को देखा और फिर बोला, दोस्तों, मैं वादा करता हूं यह जंगल हम सब का है। हम सब मिलकर इसकी रक्षा करेंगे। यहां प्यार और एकता का राज होगा, डर का नहीं। उसकी आवाज में सच्चाई और संकल्प था। फिर धीरे धीरे जंगल में खुशी लौटने लगी। बच्चे फिर से खेलने लगे। बंदर के छोटे छोटे बच्चे पेड़ों पर चढ़ रहे थे। बाघ के शावक एक दूसरे से लड़ाई का खेल खेल रहे थे। हाथी के बच्चे पानी में छपाक छपाक कर रहे थे। शेरू एक पेड़ के नीचे बैठा यह सब देख रहा था। उसकी आंखों में संतुष्टि थी। झरझर नदी फिर से अपने पूरे सौंदर्य के साथ बह रही थी। उसका पानी स्वच्छ था, छोटे झरने बना रहा था और उसमें रंग बिरंगी मछलियां तैर रही थीं। जानवर बिना किसी डर के नदी में नहा रहे थे, पानी पी रहे थे। सूरज की रोशनी पानी में चमक रही थी, मानो हीरे बिखरे हों। शाम को सभी जानवर एक बड़े गोले में इकट्ठे हुए। पक्षी मधुर गीत गा रहे थे, बंदर खोखले लकड़ियों पर ताल दे रहे थे, हाथी अपनी सूंड से संगीत बना रहे थे। शेरू बीच में खड़ा था, मुकुट पहने, मुस्कुराते हुए। सूरज ढलते ढलते सुनहरी रोशनी बिखेर रहा था, हवा में गूंज रहा था। शेरू आया, खुशियां उलाया, जंगल फिर मुस्काया। हरियावन जंगल में अब एकता का राज था। अलग अलग प्रजातियों के जानवर मिलकर एक सुरक्षा चक्र बना रहे थे। शेरू, झूमी दीदी, बबलू और चिकी चारों कोनों पर खड़े थे। अपने पंजे, सूंड, हाथ, पंख एक दूसरे से मिला रहे थे। अन्य जानवर उनके बीच खड़े थे। आकाश में एक इंद्रधनुष उभर आया था, जैसे प्रकृति भी इस एकता का सम्मान कर रही हो। राजा शेरू अपनी शक्ति का उपयोग सबकी मदद के लिए करता था। एक दिन उसने एक छोटे से हिरण के बच्चे को नदी पार कराया। अपने मजबूत पंजों से धीरे धीरे उसे सहारा देते हुए, बड़ी सावधानी से। शेरू के चेहरे पर प्यार और करुणा थी। अन्य जानवर दूर से प्रशंसा से देख रहे थे। शाम का सुनहरा सूरज इस दृश्य पर अपनी आखिरी किरणें बिखेर रहा था और अंत में एक नया सवेरा। शेरू एक ऊंची चट्टान पर खड़ा है, उगते सूरज की ओर देख रहा है।
उसके सिर पर मुकुट है और सुनहरी रोशनी उसके चेहरे पर पड़ रही है। उसके पीछे आकाश में तारों का एक समूह उसके पिता सूरज सिंह की आकृति बना रहा है, जैसे वो अपने बेटे पर गर्व से मुस्कुरा रहे हों। शेरू की आंखों में आशा है,